एकता मंचचे अध्यक्ष प्राचार्य अजय कौलसर यांच्या वतीने विविध सोसायटीमध्ये काम करणाऱ्या कर्मचारी यांना दरवर्षीप्रमाणे मोफत छत्रीवाटप करण्यात आले सदर छत्रीवाटप करण्याचा कार्यक्रम यारी रोड येथील ऑर्किड हॉलमध्ये संपन्न झाला एकता मंचचे उपाध्यक्ष प्रशांत सर उपस्थित होते यावेळी स्थानिक सामाजिक संस्थेचे पदाधिकारी आणि प्राचार्य अजय कौलसर यांच्या कामाचे कौतुक करत आपल्या प्रतिक्रिया दिल्या जय सर ने ये जो प्रोग्राम शुरू किया है इसमें लोगों की भलाई बारिश के मौसम में जो लोग जिस सोसाइटी के जिस, जिस सेक्शन को हम इनवाइट करते हैं उनके लिए एक छतरी भी काफ़ी महंगी होती है और अक्सर करके वर्सोवा में हवा इतनी चलती है कि छतरियाँ टूट जाती हैं तो अगर खरीदी की होगी तो ये छतरियाँ जो है लोगों के लिए बहुत काम आएगी अजय सर ने ये जो मौसम के हिसाब से जो तो काम किया है ये बहुत ही सराहनीय काम है इस तरह से सोचते हुए लोग बहुत कम होते हैं कि जो लोग अपने घर से काम के लिए जा रहे हैं उनको अगर एक छतरी दी जाए तो उनका अपने काम पे पहुंचना बहुत आसान हो सकता है और ये कंटिन्यूस चल रहा है जैसे सर तो काफ़ी कुछ करते रहते हैं उसमें से ये भी एक प्रोग्राम है जो लोगों के भलाई के लिए और उनको आराम और सुकून पहुंचाने के लिए सर करते हैं आई होप कि ये हमेशा चलता रहे और सर को ऊपर वाला सेहत और ये ताकत दे कि सर इस तरह के काम हमेशा करते रहें थैंक यू काफी साल पहले अजय सर ने एकता मंच का स्थापन किया इसी उद्देश्य से किया था कि जो गरीब तबके के लोग हैं या जो कुछ कर नहीं सकते हैं जिनके पास माली हालत सही नहीं है उनकी मदद करने के लिए उनके साथ खड़े रहने के लिए एकता मंच का स्थापन किया गया था और ये जो छतरी वाटप का जो काम है ये कई सालों से हर साल मानसून आने पर ये छतरी बांटी जाती है लेकिन ये किसको बांटी जाती है जो गरीब है गरीब तबके के लोग है हाउस मेड है सिक्योरिटी स्टाफ है ड्राइवर्स है सर्वेंट्स है ये इनको दी जाती है क्योंकि जैसा डॉक्टर साहब ने बताया कि एक छतरी की भी कीमत होती है और हर आदमी वो कीमत अदा नहीं कर सकता है तो इसके थ्रू से भी उनको एक छोटी सी मदद हो जाती है और ये काम जो है हर साल कंटिन्यू कई सालों से ये काम चलते जा रहा है एकता मंच के और भी बहुत सारे काम जो साल भर चलते हैं कई सालों से चलते आ रहे उसके साथ में एक काम का भी कई साल पहले यहाँ पर ये काम ज्वाइंट हो गया था और ये सिलसिला मैं समझता हूँ अजय सर चलाते रहेंगे क्योंकि काफी अच्छा रिस्पॉन्स आता लोगों की तरफ से उनको एक मदद हो जाती है ये पिछले 20 सालों से लोगों की खिदमत कर आए राज्य सरकार का ये मेन था कि लोगों को गरीबों को जितना हो सके मदद करे और गरीबों की मदद के लिए और आज आप देख रहे हो कि छाटा वापस जो हुआ वो प्यार भरी सौगात थी अजय सर की तरफ से ताकि हर गरीब तबका बारिश के मौसम के अंदर अपने आप को सेफ रखे इसी तरह सर हर मन जो है वो हर गरीबों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहती है हमारी दुआ है कि अजय सर की उम्र बहुत लंबी हो और वो इसी तरह से अच्छे से अच्छे काम करते रहे आपल्याला संपूर्ण ह्या भारतातील नागरिकांमध्ये एकता पसरली पाहिजे आणि त्या दृष्टीनं भारताचं नाव रोशन झालं पाहिजे भारत एकजूट राहिला पाहिजे ही भावना या शिक्षण क्षेत्रामध्ये ज्यांनी आख्या राज्यामध्ये आपल्या शिक्षणाचा आपल्या सेवेचा धबधबा निर्माण केलेला आहे अशी अजय फौल सरांच्या मार्गदर्शनातून ही एकता मंच सुरू झालेली आहे आणि त्या माध्यमातून मग ते जनकल्याणचं काम असेल आरोग्याचं असेल सामाजिक क्षेत्र असेल शैक्षणिक सुविधा असतील या सगळ्या सेवामध्ये त्यांचं नाव आहे आणि त्याच माध्यमातून एकता मन हे असे निरनिराळे कार्यक्रम का घेत आज देखील शेकडोच्या संख्येनं लोकांनी छत्र्या घेतलेल्या आहेत छत्र्या आज या ठिकाणी दान करण्यात आलेले आहेत या भावनेनं ही एकता आपापसाठी आप शेजाऱ्या शेदारे, शेजाऱ्यांमधील ही भावना राहावी या उद्दिष्टानं ह्या छत्र्यांचं आज त्या ठिकाणी वितरित करण्यात आलेलं आहे